हे गाइस, दिस सार्थक फ्रॉम modxtechyt। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे पीसी बिल्ड अंडर ₹50,000 के बारे में। यानी कि अगर आपको यार एक पीसी बाय करना है 50,000 रुपए के अंदर, तो आप कौन सा बेस्ट पीसी बिल्ड यार कर सकते हो, या फिर कौन सा बेस्ट पीसी आप बाय कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इस चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है। तो अगर आप लोग अभी इंटरेस्ट है ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के अंदर, तो डेफिनेटली करो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाओ बेल आइकन को भी, ताकि फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो अब हम बढ़ते वीडियो में आगे और बात करते हैं हमारे मेन पीसी बिल्ड के बारे में। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे यार एस्पिरिन 3 पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि मेरी खुद की वेबसाइट के ऊपर सेल होता है और मेरी वेबसाइट का नाम है modxcomputers.com। इस पीसी बिल्ड की जो लिंक होगी वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। साथ ही साथ आप मेरी इस वेबसाइट से सिर्फ यही पीसी नहीं, आप पीसी बाय कर सकते हो, साथ ही साथ आप पीसी कंपोनेंट्स बाय कर सकते हो। अगर आपको प्रोसेसर, रैम, मदरबोर्ड कुछ भी बाय करना है तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आ सकते हो और यहां पर आपको काफी अच्छे प्राइसेस के ऊपर काफी सारे सामान अवेलेबल हैं। तो जरूर से चेकआउट करना इस वेबसाइट को। और साथ ही साथ मैं एस्पिरिन 3 इस पीसी बिल्ड के बारे में बात करने वाला हूं। साथ ही साथ इस पीसी बिल्ड के मैं आप लोगों को बेंचमार्क्स भी दिखाने वाला हूं। मतलब ऐसी बात नहीं करूंगा कि यार आपको उतनी परफॉर्मेंस मिल जाएगी, इतनी मिल जाएगी। कायदे से आपको बेंचमार्क्स भी मिलेंगे इसी वीडियो के अंदर कि आपको कितने फ्रेम रेट गेम्स के अंदर मिलने वाले हैं। तो अब शुरू करते हैं फटाफट से और बात करते हैं पीसी बिल्ड के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करे गए प्रोसेसर के बारे में, यानी सीपीयू के बारे में। तो इसके अंदर यूज करा गया AMD की तरफ से ryzen 5 3500, जो कि AMD की तरफ से सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है। यानी कि ये Zen 2 आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है। यानी इसको जो मैन्युफैक्चर करा गया है वो करा गया है 7 नैनोमीटर के ऊपर। और ये जो प्रोसेसर है इसकी बेस फ्रीक्वेंसी है 3.6 गीगाहर्ट्ज और ये टर्बो करता है 4.1 गीगाहर्ट्ज के ऊपर। 16 MB की इसके अंदर कैश मेमोरी हमें देखने को मिल जाती है। टोटल 6 कोर्स एंड 6 थ्रेड्स है। तो गेमिंग के लिए तो भाई ये मोर देन इनफ प्रोसेसर है। आप बहुत आराम से इस प्रोसेसर के ऊपर गेमिंग कर सकते हो और फ्रेम रेट भी काफी अच्छे मेंटेन करेगा। क्यों? क्योंकि भाई लेटेस्ट प्रोसेसर है तो बेस्ट टेक्नोलॉजी तो आपको इसके अंदर देखने को मिल ही रही है और फ्रेम रेट भी आपको इसके अंदर काफी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल ये जो प्रोसेसर है यार इस प्राइस रेंज के हिसाब से और इस पीसी बिल्ड के हिसाब से काफी अच्छा और एक परफेक्ट ऑप्शन है। अब हम लोग बात करते हैं यार मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड इसके अंदर यूज करा गया है MSI की तरफ से B450M Pro M2 Max मदरबोर्ड। अब ये जो मदरबोर्ड है ये काफी अच्छा मदरबोर्ड है अपनी प्राइस रेंज के हिसाब से। क्यों? क्योंकि भाई काफी सस्ते के अंदर रहते हो, स्टिल हमें काफी अच्छे फीचर्स ये ऑफर कर देता है। अब ये जो मदरबोर्ड है ये एक माइक्रो ATX फॉर्म वाला मदरबोर्ड है और इसके अंदर हमें NVMe स्लॉट्स भी देखने को मिल जाते हैं M.2 वाले। तो अगर आप फ्यूचर में एक NVMe SSD भी खरीदना चाहते हो या फिर M.2 की सेटा वाली भी खरीदना चाहते हो तो आप इस मदरबोर्ड के अंदर लगा सकते हो। काफी सारे यार सेटा पोर्ट्स भी मिल जाते हैं, लगभग 6 या फिर 7 मिल जाते हैं। और साथ साथ मैं आप लोगों को बताया था M2 Max आ रहा है ना, इसके नाम में मैक्स आ रहा है, तो भाई ये आउट ऑफ द बॉक्स 3rd जनरेशन को सपोर्ट करेगा और इसकी जो VRMs है वो इजीली यार ryzen 5 3500 को आराम से हैंडल कर लेगी। तो ओवरऑल ये जो मदरबोर्ड है काफी अच्छी चॉइस रहने वाली है इस पीसी बिल्ड के लिए। अब हम लोग बात करते हैं रैम के बारे में। तो रैम इसके अंदर यूज करी गई है G-Skill Ripjaws 5 8GB रैम की 2 स्टिक्स, यानी 16GB रैम टोटल आप लोगों को इस पीसी बिल्ड के अंदर देखने को मिलने वाली है, जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड होगी। एज यू गाइस ऑलरेडी नो, राइजन जो है हाई फ्रीक्वेंसी रैम को काफी ज्यादा फेवर करता है, तो आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस ज्यादा फ्रीक्वेंसी की रैम लगाने पे मिलेगी। तो आपको इसके अंदर जो है ऑलरेडी 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम जो है आप लोगों को मिल जाएगी और चाहो तो आप इसको थोड़ा बहुत और ओवरक्लॉक कर सकते हो, क्योंकि भाई इस रैम की जो हीट सिंक है वो आपको काफी अच्छी मिल जाती है। ओवरक्लॉकिंग कैपेबिलिटीज भी काफी ठीक ठाक अच्छी खासी में देखने को मिल जाती है। तो अगर आप इसको ओवरक्लॉक करके 3400 मेगाहर्ट्ज तक ले जाना चाहते हो तो आप आराम से ले जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और टोटल मैंने आपको बता ही दिया कि 16GB रैम इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करी गई है। अब बात करते हैं हम लोग गेमिंग कराने वाले मेन कंपोनेंट के बारे में, यानी कि ग्राफिक्स कार्ड के बारे में, कि भाई कौन सा ग्राफिक्स कार्ड इसके अंदर यूज करा गया है। तो भाई इसके अंदर यूज करा गया है MSI की तरफ से GTX 1650 सुपर का वेंटस एडिशन। अब ये जो ग्राफिक्स कार्ड है काफी अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है अपनी प्राइस रेंज के हिसाब से और गेमिंग ये आपको 1080p लेवल की बहुत आराम से करानी केपेबल है। अगर आपको 1080p 60 FPS की गेमिंग करनी है और हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स आराम से करवा देता है ये ग्राफिक्स कार्ड। बेंचमार्क्स खैर मैं आपको दिखाने वाला हूं, तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। और थोड़ा सा इस ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बताऊं तो भाई इसके अंदर मिल जाते हैं हमें टोटल
3280 CUDA कोर्स, 4GB GDDR6 टाइप की इसके अंदर मेमोरी हमें देखने को मिल जाती है। 128 बिट का इसका मेमोरी इंटरफेस है और जो इसकी मेमोरी क्लॉक है वो है 12GB PS की। तो ओवरऑल काफी अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। साथ ही साथ आपको इसी पीसी बिल्ड के अंदर ना मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूं कि अगर आपको इनो 3D का 1650 सुपर लेना है तो आप वो भी ले सकते हो, या फिर अगर आपको MSI का लेना है तो आप वो भी ले सकते हो। मतलब आपको मेरी वेबसाइट के ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा जब आप इस पीसी बिल्ड को ऑर्डर करने जाओगे कि आपको कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लेना है। जो इनो 3D का है वो लगभग 800 रुपीज टू 900 रुपीज लगभग सस्ता है इससे, तो वो भी कोई बुरा नहीं है, ठीक है। बट स्टिल थोड़ा लोग जो है ब्रांड की तरफ जाना पसंद करते हैं, तो आप MSI के साथ भी जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टोरेज के बारे में बात करूं तो इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करी गई क्रूशियल की तरफ से 240GB की SSD और हार्ड ड्राइव भी इसके अंदर यूज करी गई है मास स्टोरेज के लिए। तो आपको इसके अंदर दी जाएगी वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 1 टेराबाइट की हार्ड ड्राइव जो कि 7200 RPM के ऊपर स्पिन करती है, और 240GB की SSD आपके लिए मोर देन इनफ रहने वाली है। इसी के अंदर आपको जो है विंडोज भी प्री इंस्टॉल्ड देखने को मिल जाएगी, जिसके बारे में थोड़ा सा आगे चल के भी बात करने वाला हूं। और मास स्टोरेज के लिए तो आपके पास 1 टेराबाइट की हार्ड ड्राइव है ही, अगर आपको गेम्स वगैरह स्टोर एक्स्ट्रा करने हैं तो। पावर सप्लाई के बारे में बात करूं तो इसके अंदर यूज करेंगे कॉर्सर की तरफ से VS450 पावर सप्लाई, जो कि काफी अच्छी पावर सप्लाई है बजट के हिसाब से, और ये 450 वॉट की पावर सप्लाई और 450 वॉट भाई इस पीसी बिल्ड के लिए मोर देन इनफ रहने वाला है। बात करूं मैं कैबिनेट के बारे में तो कैबिनेट इसके अंदर यूज करेंगे एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से। क्वालिटी तो भाई बहुत अच्छी ऑफर कर देती है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताता हूं PSU श्राउड मिलता है आपको, फुल साइज का टेम्पर्ड ग्लास मिलता है। जी हां, टेम्पर्ड ग्लास, एक्रेलिक पैनल नहीं, टेम्पर्ड ग्लास मिलेगा। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताता हूं भाई इसके अंदर जो क्वालिटी वगैरह तो आपको मिल ही रही है, ठीक है। आपको सामने की तरफ एक एक्स टाइप का डिजाइन मिलता है RGB स्ट्रिप्स का, रियर साइड पे आप लोगों को एक RGB फैन भी प्री इंस्टॉल्ड मिल जाता है। तो भाई और क्या चाहिए, काफी अच्छी कैबिनेट है इस प्राइस रेंज के हिसाब से, और इस पीसी बिल्ड के हिसाब से काफी अच्छी रहने वाली है। तो ये बात तो हो गई सारे कंपोनेंट्स के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं इस पीसी बिल्ड के यार बेंचमार्क्स के बारे में। तो बेंचमार्क्स आपके सामने है। All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. It's too late now, I remember everything. And how careless we got. It's too late now, I remember you and me. And how careless we got. It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. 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 Late nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never
I remember everything and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. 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 It's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run off. We'd hook up in my car, drive it so far, play you guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. It's too late now. I remember. तो आई होप बेंचमार्क्स देखने के बाद आपको काफी हद तक समझ में आ गया कि भाई कितनी अच्छी परफॉर्मेंस जो है ये पीसी बिल्ड हमें ऑफर कर देता है हर एक गेम्स के अंदर। अगर आपको 1080p के ऊपर गेमिंग करनी है भाई आंख बंद करके ले लो इस पीसी को, ठीक है, काफी अच्छी आप गेमिंग इसके ऊपर कर सकते हो। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताया तो भाई किसी भी कोने पे रहते हो ना इंडिया के, ये मत सोचो कि भाई मैं ऐसी जगह रहता हूं वैसी जगह रहता हूं, ऑर्डर करूं नहीं करूं, कर दो भाई, सोचो मत, एक प्रॉपर अपना एड्रेस देना, पिन कोड देना, फोन नंबर देना, आपके घर तक पीसी पहुंचा दिया जाएगा। इस चीज की आप टेंशन मत लो। यही नहीं, अगर आपको कोई पीसी कंपोनेंट भी बाय करना है, अगर आपको प्रोसेसर, रैम, मदरबोर्ड कुछ भी बाय करना है, जाके वेबसाइट के ऊपर आप जाके बाय कर सकते हो। सारी चीजें लगभग इसके ऊपर अवेलेबल हैं। और यही नहीं, अगर आपको किसी और बजट के लिए प्री बिल्ड पीसी बाय करना है तो आपको हमारी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा, काफी अच्छी प्राइसेस के ऊपर अवेलेबल है। जो भी मिनिमम प्राइस मैं ऑफर कर सकता था वो मैंने आपको ऑफर कर दिया अपनी वेबसाइट के ऊपर, तो जरूर से चेकआउट करना, लिंक भाई वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो बस दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको काफी अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, अपने दोस्तों को जरूर से शेयर कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।